बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है डॉक्टर शब्बीर अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर शब्बीर अहमद फार्मेसी। बच्चों में चिड़चिड़ापन, बुखार, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी बहुत ज़्यादा आम है। ये एक ऐसी दवा जिससे आप इन तमाम की तमाम परेशानियों से निजात जो हासिल करेंगे वो है डॉलर सिरप। एक ऐसा सिरप है कि जो एंटी एलर्जिक भी है, एंटीबायोटिक है और ये बुखार, नज़ला, ज़ुकाम, शदीद जिस्म में दर्द है, सर का दर्द है या बच्चे को कहीं भी कोई भी किसी किस्म का भी दर्द है, पेट में दर्द है, मरोड़ हैं, उसके लिए एक ये बेहतरीन सिरप है डॉलर सिरप। ये बच्चों को डॉक्टर जब रिकमेंड करते हैं जब बहुत ज़्यादा उनको बुखार टूट ना रहा हो या उनमें चिड़चिड़ापन आ जाता है या किसी चीज़ को उनको खाने पीने को दिल नहीं कर रहा, तो उस वक़्त ये जो है कि सिरप डॉक्टर रिकमेंड करते हैं। मैं समझता हूँ कि इस दवा के इस्तेमाल से बच्चे का चिड़चिड़ापन, उसके नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार, जिस्म का दर्द, उससे बहुत जल्द अज जल्द इससे रिलीफ हासिल होता है, क्योंकि एक ख़ास ऐसा फार्मूला है जिससे ये काफ़ी सारे इसी फार्मूले में दवाएं हैं, लेकिन जो डॉलर है, ये डॉलर एक अच्छा सिरप है, अच्छी जो है कि कंपनी का है, जिससे जल्द अज जल्द आप इन चीज़ों से रिलीफ हासिल कर सकते हैं। बिलखुसूस सिर्फ ये बच्चों के लिए है, एक ये प्रोटेक्शन ऐसे देता है कि जिससे आप इन तमाम की तमाम बीमारियों से, परेशानियों से निजात हासिल कर सकते हैं। मैं समझता हूँ कि आज की वीडियो, आज की ये दवा बहुत ज़्यादा आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। नेक्स्ट वीडियो के लिए आपके साथ फिर दोबारा हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।